दोस्तों हम बैठे हैं डिज़ायर 2 के अंदर। कंपनी फिटेड सीएनजी वाली है। 0 to 60 करेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं गाड़ी सीएनजी पे स्टार्ट है। तो ये डाल दिया हमने फर्स्ट गियर और 3 2 1। तो फर्स्ट गियर में गाड़ी जो है लगभग 30 पहुंची थी, अब 40 पहुंच गई है। ये 50 और 60 और 70। तो कुछ इसने टाइम लिया है 20 सेकंड के आसपास 60 जाने में। तो कुछ इतना पिकअप मिल जाता है आपको डिज़ायर 2 के अंदर। तो मिलते हैं आपसे दोस्तों नेक्स्ट शॉट में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।